कौन सा है अवसर तीजो प्रश्न अलग शब्द पहचानिए तो जुदो पड़ता तो शब्द है जीष्म चौथो प्रश्न इस कविता में ओ सबसे बड़े ताकत वाले शब्द किसके लिए प्रयोग हुआ है भगवान के लिए पांचवी खाली जी तेरी रहमत से हम सब ने ए जिसम ओझा पाए है प्रश्न नंबर बे तीनों अविपाक एक वाक्यों में प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न बच्चे भगवान के आगे कैसे खड़े हैं? जवाब बच्चे भगवान के आगे सिर झुकाकर खड़े हैं। बीजो प्रश्न हमें यह शरीर किसकी कृपा से मिला है जवाब हमें यह शरीर ईश्वर कृपा से मिला है त्रीजो प्रश्न आप ईश्वर से प्रार्थना किस समय करते हैं? जवाब मैं सुबह उठता हूँ तब और रात को सोने के समय ईश्वर की प्रार्थना करता हूँ चौथो प्रश्न आप भगवान से कब प्रार्थना करते हैं हम जब संकट में फंस जाते हैं तब ईश्वर प्रार्थना करते हैं ईश्वर से पांचवा प्रश्न तेरी है जमी काव्य में ईश्वर के प्रति कौन सा भाव व्यक्त हुआ है तेरी है जमी काव्य में ईश्वर के प्रति कृतज्ञता का भाव प्रकट हुआ है त्यारछी प्रश्न नंबर बे तेनो विभाग दो तीन वाक्यों में प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न आपके मतानुसार सृष्टि में सर्वोपरि कौन है क्यों जवाब मेरे मत से सृष्टि में ईश्वर ही सर्वोपरि है क्योंकि वह सर्वशक्तिमान है वह जिसे बचाना चाहे उसे कोई मार नहीं सकता और वह जिसने मारने चाहे उसे वो कोई बचा नहीं सकता बीजो प्रश्न सभी का है तू सभी तेरे का अर्थ समझाइए ईश्वर की इच्छा से हमने इस धरती पर जन्म लिया है ईश्वर ही हमें आफतों से दूर करता है इसीलिए कवि कहते हैं कि हे ईश्वर तेरी कृपा दृष्टि हम पर सदा रखना हम तेरे हैं आप हमारे है। प्रश्न भिन्न भिन्न धर्म के लोग प्रार्थना करने के लिए कहाँ कहाँ जाते हैं जवाब भिन्न भिन्न धर्म के लोग अपने अपने पूजा स्थानों में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं हिंदू मंदिर में मुसलमान मस्जिद में ईसाई चर्च में सिख गुरुद्वारा में और पारसी अग्नि में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं। चौथो प्रश्न तू अपनी नजर हम पर रखना ऐसा कवि क्यों कहते हैं? ईश्वर की इच्छा से ही दुनिया में हमारा जन्म हुआ है इसी की कृपा से हमें यह शरीर और ये प्राण मिले हैं, हमारा जीवन उसी के भरोसे है क्योंकि वही हमारा रखवाला है इसीलिए कवि ईश्वर से हम पर अपनी नजर रखने के लिए कहते हैं पांचवा प्रश्न आप भगवान से क्या क्या मांगते हैं हम भगवान से यह प्रार्थना करते हैं कि वे लोगों पर अपने कृपा दृष्टि कृपा दृष्टि बनाए रखें। लोग किस हालत में है इसकी वे हमेशा खबर लेते रहे त्यार पी प्रश्न नंबर तरण अपना मन पसंद चित्र चिपकाकर उसके आधार पर अपने शब्दों में कविता लिखिए मेरी माँ तेना विषे आप एक कविता लखीजे माँ पर कविता घुटनों से रेंगते रेंगते कब पैरों पर खड़ा हुआ तेरी ममता की छाव में जाने कब बड़ा हुआ काला टिक्का दूध मलाई आज भी सब कुछ वैसे है मैं ही मैं हूँ हर जगह माँ प्यार ये तेरा कैसा है सीधा साधा बोला भाला मैं ही सबसे अच्छा हूँ कितना भी हो जाऊ बड़ा माँ मैं आज भी तेरा बच्चा हूँ प्रश्न नंबर चार अपूर्ण काव्य को अपने मतानुसार पूर्ण कीजिए तो चलो अ काव्य ने पूर्ण करिए अपी रह तो शुरू हुई है मंजिल बैठे दूर है मंजिल बैठे दूर है उजियाला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है कस्तियां सबके किनारे पे पहुंच जाती है ना खुदा जिनका नहीं उनका खुदा होता है त्यारछी प्रश्न नंबर पांच रेखांकित शब्दों को वचन बदलकर वाक्य फिर से लिखिए दरवाजा दृश्य देखने के लिए घर के दरवाजे खुल गए हाथी जंगल में हाथियों ने उत्पात उत्पात मचाया में हम तेरे आगे से झुकाते हैं त्यार चौथा में पेड़ पक्षी तो के पेड़ों पर बैठे पक्षियों ने आकाश में उड़ान भरी य ने किताब ये मेरी किताबें है प्रश्न नंबर छो वे शब्दांश है जो सार्थक शब्दों के पूर्व जुड़ने पर अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं में से योग्य उपसर्ग लेकर दिए गए शब्दों के साथ जोड़कर नए शब्द बनाइए प्रवत्ता गति प्रगति निर्वत्ता गुण निर्गुण विवत्ता देश विदेश નયે આય આયન અને ઇયત તે શબ્દ નો આપણે ઉપયોગ કરવાનો છે પઢવત્તા આય પઢાયત ઇન્સાનિયત બાબુવત્તા આયન બાબુઆઈન પ્રશ્ન નંબર સાત શબ્દો પઢીએ ઓર ક્રમ લખીએ અહીં જે શબ્દો આપેલા છે તેને આપણે પ્રમાણે પ્રમાણે ક્રમ લખવાના છે તો ચાલો જોઈએ સૌથી પહેલા આવશે આસમાન ત્યાર પછી ઈશ્વર કંચન ક્ષમતા ખુદા જમી દુનિયા દ્રષ્ટિ નાવિક પ્રાર્થના યોધ્ધા શ્રુ શ્રૃંખલા પ્રભુ કે પ્રતિ કૃતજ્ઞતા પરમેશ્વર કે પ્રતિ દ્રઢ વિશ્વાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં સ્વ અધ્યયન પોથી માં પાઠ પહેલો તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ પાઠ બીજાનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ બીજાની અંદર ત્યાં સુધી આવજો વિડિયો જોવા બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર